फ्रेंड्स, ये मल्टीपर्पज़ स्टील स्टोरेज है। आप जैसे देख सकते हैं काफ़ी अच्छा है। ये मैंने मीशो से लिया हुआ है, बट इसमें एक ठोक है, ये जो हुक है वो एक हुक यहाँ नहीं दिया गया है। बाकी क्वालिटी वाइज बहुत अच्छा है। ये मैंने आपको इसका प्राइस मैं अपनी लिंक में बता दूंगी। और अच्छा है, काफ़ी सामान आ जाता है। इसे मैं यूज़ कर रही हूँ अपने लिए, तो आप देख सकते हैं जा करके। तो थैंक यू।